आणि आता सुरुवात करूया आजच्या स्पेशल रिपोर्टला पंतप्रधान नरेंद्र मोदींनी आज देशवासियांशी संवाद साधला यावेळी मोदींनी स्वदेशीचा नारा दिला देशाला समृद्ध करायचा असेल तर प्रत्येक घर आणि दुकानं स्वदेशी वस्तूनं भरलं पाहिजे असं आवाहन पंतप्रधान मोदींनी केलं त्याचबरोबर जीएसटी संदर्भात मोदींनी महत्वाची घोषणा केली उद्यापासून देशात जीएसटी रिफॉर्ममुळे बचतीचा उत्सव सुरू होतोय त्यामुळे नवमध्यम वर्गाची आणि गरिबांची भरभराट होणार आहे असा विश्वास पंतप्रधान मोदींनी व्यक्त केला आहे पंतप्रधान मोदी नेमकं काय म्हणाले पाहूया सोमवारपासून घरोघरी घट बसतील त्याआधी रविवारी संध्याकाळी पंतप्रधान नरेंद्र मोदींनी देशवासियांच्या मनात स्वदेशीचं बीच पेरण्याचा प्रयत्न केला जर प्रत्येक भारतीयानं स्वदेशीचा आग्रह धरला तर प्रत्येक दिवाळी समृद्धीची असेल अशा आशयाचा विश्वास मोदींनी देशाला संबोधित करताना व्यक्त केला प्रोडक्ट की क्वालिटी दुनिया में भारत की पहचान बढ़ाए भारत का गौरव बढ़ाए हमें इस लक्ष्य को लेकर काम करना है साथियों देश की स्वतंत्रता को जैसे स्वदेशी के मंत्र से ताकत मिली वैसे ही देश की समृद्धि को भी स्वदेशी के मंत्र से ही शक्ति मिलेगी सोमवार जीएसटी जीएसटीतिया अमूलाग्र बदला की अंमलबावनी सुरू आहे आता फक्त पांच टक्के और अठारह टक्के जीएसटी से स्लैब असतील बाईस सितंबर को सूर्योदय के साथ ही नेक्स्ट जनरेशन जीएसटी रिफॉर्म्स लागू हो जाएंगे एक तरह से कल से देश में जीएसटी बचत उत्सव शुरू होने जा रहा है आपकी बचत बढ़ेगी और आप अपनी पसंद की चीजों को और ज्यादा आसानी से खरीद पाएंगे जिन सामानों पर पहले 12 परसेंट टैक्स लगा करता था उसमें से 99 परसेंट यानी करीब करीब सौ के निकट 99% परसेंट चीजें अब 5% परसेंट टैक्स के दायरे में आ गई हैं ये बचत उत्सव का बहुत फायदा होगा यानी त्योहारों के इस मौसम में सबका मुंह मीठा होगा देश के हर परिवार की खुशियां बढ़ेगी मैं देश के कोटि कोटि परिवारजनों को नेक्स्ट जनरेशन जीएसटी रिफॉर्म्स की और इस बचत उत्सव की बहुत बहुत बधाई देता हूं शुभकामनाएं देता हूं केंद्र सरकार को ही धोर भारतारिक केंद्रस्था है अधोरेखित करना मोदी एक नवा मंत्र संगित हम नागरिक देवो भवह नागरिक देवो भवह के जिस मंत्र के साथ आगे बढ़ रहे हैं नेक जनरेशन जीएसटी रिफॉर्म में इसकी साफ झलक दिखाई देती है अगर हम इनकम टैक्स में छूट और जीएसटी में छूट को जोड़ दें तो एक साल में जो निर्णय हुए हैं उससे देश के लोगों को ढाई लाख करोड़ रुपये से ज्यादा की बचत होगी जगभर वेग वेगवेग देश सुरू आते संघर्ष लहरी स्वभाव से अमेरिके अध्यक्ष डोनाल्ड ट्रंप या टैरिफ बॉम्ब यसारख्या अनेक बाबी भारतीय अर्थव्यवस्थे समोर आवान उभ्या आता या आव्हानांवर तोडगा म्हणून मोदींनी दिलेला स्वदेशीचा नारा किती परिणामकारक ठरतो याकडं जगाचं लक्ष असेल ब्युरो रिपोर्ट एबीपी माझा